Our next exercise is exercise 15C, in which we will construct triangles. And there are such types of constructions, just like when the lengths of three sides are given, when the lengths of two sides and included angle is given, when two angles and the included side are given, then isosceles triangles, equilateral triangles, this we have to construct. So we are starting now. If you haven't watched that videos of 14C yet, so first you are supposed to watch that videos, then you will be able to understand this 15C constructions. So the first question from exercise 15C is, construct a triangle ABC, in which you are having AB equals to 6 cm, BC equals to 4 cm and CA equals to 5.5 cm. So इस question में triangle ABC का construction करना है. ये rough diagram है triangle ABC के लिए. A, ये A, B, C. इसमें AB given है, BC given है, CA given है. तो आप नीचे AB बना सकते हैं, draw कर सकते हैं. फिर उसके बाद उसके अकॉर्डिंग जो दूसरे डायमेंशंस गिवन है, दूसरी वैल्यूज गिवन है, आप कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं. तो स्टार्ट करते हैं. सो ए बी इक्वल्स टू 6 सेंटीमीटर. सो फर्स्ट वी विल ड्रॉ अ लाइन सेगमेंट ए बी इक्वल्स टू 6 सेंटीमीटर. दिस इज अवर ए बी. सो नेम दिस एज ए बी. नाउ आफ्टर ए बी यू आर हैविंग BC and CA. So in this BC, you know where is point B. Simply you are having point B here, and value of BC is given to you 4 cm. So simply just take a scale and measure radius of 4 cm. This is your radius of 4 cm. Clear? So now just in BC you know where is point B. So take this B as center, then cut an arc of 4 cm. BC में आपको B पता है point, और BC आपको 4 सेंटीमीटर गिवन है. तो आप क्या करेंगे, मेज़र करेंगे 4 सेंटीमीटर. 4 सेंटीमीटर मेज़र करने के बाद आप वहाँ पे आर्क कट करेंगे. देन सिमिलरली CA इज़ गिवन टू यू. CA इज़ 5.5. सो नाउ वी हैव टू मेज़र 5.5 इन अ कंपास. सो this is your 5.5. clear? Fix this radius. Now in CA you know where is A is. CA में आपको A पता है, तो ये आपका A सेंटर हो जाएगा. देन आप यहाँ पे क्या करेंगे, ये आर्क कट करेंगे. एज यू कैन सी दिस पॉइंट वी आर गेटिंग intersection of two arcs. So now we will join point A with this point and similarly point B with this point, and this point is C. So this is your required triangle ABC. Steps of construction you have to write. Then question number one is same, two questions are there, second and third, which you can solve. इसमें ट्रायंगल एबीसी में आप नीचे ए बी बना लीजिए. ए बी के बाद जैसे यहाँ पे बी सी दिया हुआ है, बी सी 4 सेंटीमीटर है, तो
तो बी सी में आपको बी पता है, तो बी को सेंटर लेंगे और 4 सेंटीमीटर का रेडियस लेके आर्क कट करेंगे। फिर सी ए में आपको ए पता है और सी ए आपको गिवन है 5.5, तो आप 5.5 मेज़र करेंगे और ए को सेंटर लेके आर्क कट करेंगे। ये इंटरसेक्शन मिल गया आर्क्स का, दोनों को आप ए और बी से ज्वाइन करेंगे, ये पॉइंट आपका सी होगा, ये ट्रायंगल ए बी सी आपका कंस्ट्रक्ट हो गया। क्लियर? क्वेश्चन नंबर 1 यू कैन सॉल्व नाउ। दिस इज़ द फर्स्ट टाइप ऑफ कंस्ट्रक्शन विच आई हैव एक्सप्लेन्ड यू नाउ। देन अनदर कंस्ट्रक्शन विच वी आर हैविंग, सेकेंड क्वेश्चन, कंस्ट्रक्ट ट्रायंगल ए बी सी इन विच टू साइड्स एंड वन एंगल इज गिवन, टू साइड्स एंड वन एंगल। इन सेकेंड क्वेश्चन टू साइड्स एंड वन एंगल इज गिवन, देन आई एम सॉल्विंग हियर सेकेंड क्वेश्चन फ्रॉम क्वेश्चन नंबर 2। BC equals to 6 centimeter, AC equals to 5.7 centimeter, then angle ACB equals to 75. BC और AC ये दो sides given है और एक ही angle given है। ACB middle value is C, that means 75 degree is on angle C, 75 angle C पे बन रहा है। Then now you can draw line AC first or BC, no problem। नीचे आप AC और BC दोनों में से कोई भी सॉल्व कर सकते हैं, दोनों में से कोई भी कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं। सो वी आर स्टार्टिंग कंस्ट्रक्शन। ओके, देन फर्स्ट इज आई एम ड्राॅइंग अ लाइन सेगमेंट BC 6 सेंटीमीटर। सो हेयर वी आर हैविंग line segment BC 6 centimeter, which is done now. This is B and this is C. Now we are having angle ACB 75, that means on this point C we have to construct angle of 75 degree. यहाँ पे 75 degree का angle construct करना है, protector से नहीं बनाना है। Okay, so you know how to construct, again I am explaining. So with this center C and कोई भी एक radius select कर लीजिए, with this center C semi circle बनाना है C पे, then this is your 60 degree and this is your 120 degree. Now as you know very well that we are getting 75 degree from 90 and 60. So 60 as we have constructed now, 75, 90 और 60 से मिलता है, तो 60 तो हमने कंस्ट्रक्ट कर दिया, नाउ वी हैव टू कंस्ट्रक्ट 90 डिग्री। सो यू नो वॉट वी हैव टू डू 90 डिग्री, एक बार इसी 60 पे रख के आपको एक आर्क कट करनी है, देन इस पे रख के एक आर्क कट करनी है। ये आपका मिल जाएगा 90 डिग्री। एक्चुअली 60 इस तरफ होगा, क्यों? अगर हम इस तरफ लेते हैं तो ये तो 120 हो जाएगा, ठीक है, तो इसलिए ये 60 इस साइड होगा। आप मेज़र करके देख सकते हैं, देख लीजिए आपका जो 60 आएगा वो ये इस तरफ आएगा और ये आपका 120। क्लियर? सो दिस इज़ योर 90 डिग्री एग्जैक्टली। देन यू नो हाउ टू गेट 75। फर्स्ट फ्रॉम दिस 60 वी विल कट एन आर्क, फर्स्ट फ्रॉम दिस 60 वी विल कट एन आर्क, देन फ्रॉम दिस 90
90, we will cut an arc. So this is our required point. We will join with this C. This is the 75 degree. Now in question, line segments BC and AC is given. BC हमने draw कर लिया है और AC हमको given है. AC हमको कितना given है? AC given है 5.7. B यहाँ पे, C यहाँ पे है. B, C यहाँ पे है. तो जो A होगा वो इस line of angle में कहीं पे होगा, ठीक है? तो 5.7 सेंटीमीटर रेडियस ले लेते हैं, ये आपका 5.7 हो गया. और C को सेंटर लेते हैं, ठीक है? ये C को सेंटर लेते हैं और एक आर्क कट करते हैं. ये आर्क जहाँ पे आपकी कट हुई, ठीक है, ये आर्क आपकी जहाँ पे कट हुई वो आपका कौन सा पॉइंट होगा? वो आपका A पॉइंट होगा. दिस इज योर पॉइंट A. Now we will join B and A as it is. So this is your required construction of triangle ABC. Like this you have to construct.